मम्मी की है। और यहाँ पे एक फ्लावर पॉट है जो कि आपको दिख रहा है। हाँ। और ऊपर है हमारा ये छत्रपति शिवाजी महाराज। ये बहुत बड़ा झूठ सामने आ गया है। सो हाँ, प्लीज़ इसको माइंड में मत लेना। तो यहाँ पे ऑरेंज, ये देखो यहाँ पे छत्रपति शिवाजी महाराज, और वहाँ पे गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया। ये देखो। सो गाइस बहुत अच्छा है। एंड हाँ, एक मिनट, मेरा एक ही रह गया, एक